दुनिया में एक ही चीज़ है जो मेरा कंट्रोल में है, वो है पंखा। जब इसको बोलता हूँ चालू हो जाओ तो चालू हो जाता है, जब इसको मैं बोलता हूँ और रुक जाओ तो रुक जाती है। सेम उसी का भाई एसी है। नहीं तो इसको देखिए, ये ना किसी के बात सुनती है और ना किसी का मर्जी से चलती है, ये खुद की मर्जी से चलती है। वो है घड़ी।